हेलो दोस्तों। सैमसंग का M14 फ़ोन है जो नो स्विचिंग फ़ोन है। ये डायरेक्ट एम्पियर ले रहा है डीसी पावर सप्लाई में। जैसे ही मैं केबल को कनेक्ट करता हूँ बैटरी कनेक्टर से, डायरेक्ट एम्पियर ले रहा है। तो इसका मतलब ये है कि फ़ोन के अंदर कहीं ना कहीं पे शॉर्टिंग है, कोई भी सेक्शन के अंदर। तो एक बार हम वो भी चेक कर लेते हैं। यूएसबी टेस्टर में कुछ एम्पियर ले रहा है, शायद नहीं लेगा क्योंकि शॉर्टिंग फ़ोन में है, कोई एम्पियर कंज्यूम नहीं करेगा। अभी ये जो एम्पियर नीचे दिखा रहा है वो कोई दूसरा फ़ोन कनेक्ट था, अभी मैंने निकाल दिया, आप देख सकते हो कोई भी एम्पियर नहीं ले रहा है। तो चलिए हम ये पतरे को हटा के देखते हैं। पहले नेटवर्क वाला सेक्शन का पतरा निकाल के देखेंगे। क्योंकि ये फ़ोन का बिप मैप भी नहीं है, हमें फाइंड करना है वीसीसी मेन लाइन। शायद अभी ये नया मदरबोर्ड है तो कैपेसिटर फाइंड करना मुश्किल होगा। तो हम क्या करते हैं कि हम पावर सेक्शन का पतरा निकाल के पावर आईसी के बगल में जो कैपेसिटर रहता है वो वीडीडी मेन लाइन होती है, वहाँ पे डीसी टू डीसी कन्वर्टर की लाइन वहाँ पे होती है कैपेसिटरों में। तो ये कैपेसिटर पे हम चेक करेंगे कि क्या कोई शॉर्टिंग है कि नहीं। मल्टीमीटर को मैंने बजर रेंज में सेट कर दिया। रेड प्रोब को ग्राउंड करना है और ब्लैक प्रोब से चेक करना है। ये देखो यहाँ पे कोई भी कैपेसिटर पे कुछ भी बीप बजर की आवाज़ नहीं आ रही, मतलब कोई कैपेसिटर शॉर्ट नहीं दिखा रहा है। अभी ये कंडीशन में हमें ये चेक करना है, अगर कोई भी फ़ोन के अंदर कोई कैपेसिटर नहीं शॉर्ट दिखा रहा है तो हम डाटा केबल को लगा के चेक करेंगे कि कोई पार्ट्स हीट होता है कि नहीं। ये जहाँ पे मैं अभी उंगली रखा है वहाँ पे शायद ये इस साइड पे शायद थोड़ा बहुत मेरे को हीटिंग महसूस हो रहा है। तो हो सकता है शायद इसके अंदर में भी शॉर्टिंग हो सकता है। ये शायद डिस्प्ले सेक्शन है, क्योंकि नेटवर्क सेक्शन में भी नहीं है, पावर सेक्शन में भी मेरे को शॉर्टिंग नहीं लग रहा है, हीट नहीं हो रहा है। शायद यही एरिया के अंदर मेरे को शॉर्टिंग हीट हो रहा है। तो शायद हो सकता है कि ये एरिया के अंदर शॉर्टिंग हो। एक बार हम पतरे को हटा के देखते हैं कि कोई पार्ट्स हीट होता है कि नहीं। हमने ये भी पतरा हटा दिया जो डिस्प्ले सेक्शन है पूरा। अब हम डीसी का केबल लगा के, डीसी पावर सप्लाई का केबल लगा के फील करेंगे कि क्या कोई पार्ट हीट होता है कि नहीं, वो भी हम देख लेते हैं। यहाँ पे भी कुछ हीटिंग मेरे को महसूस नहीं हो रही है, शायद हल्का हल्का हीटिंग हो रहा है। हो सकता है कि उसके पीछे वाली साइड, जो मदरबोर्ड के पीछे वाली साइड जहाँ पे सीपीयू ईएमएमसी डीसी टू डीसी कन्वर्टर आईसी रहती है, शायद उस साइड पे शॉर्टिंग हो सकता है। अभी हमने जब चेक किया तो ये सेक्शन में तो नहीं लग रहा है। पावर सेक्शन हो गया, नेटवर्क सेक्शन हो गया, डिस्प्ले सेक्शन हो गया, उधर शॉर्टिंग नहीं लग रहा है, क्योंकि यहाँ पे इतना ज़्यादा हीट नहीं हो रहा है। हीट हो रहा है बट थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का हीट हो रहा है। इसका मतलब ये है कि शायद पीछे वाली साइड पे ये शॉर्टिंग हो सकता है। एक बार क्या करते हैं, मदरबोर्ड को रिमूव करके पीछे वाली साइड पे हम देख लेते हैं। क्योंकि अगर फ़ोन के अंदर शॉर्टिंग है, कोई अगर जो वीडीडी लाइन होती है
वो लाइन के अंदर कोई कैपेसिटर शॉर्ट नहीं दिखा रहा होता है, तो थोड़ा काम बढ़ जाता है, क्योंकि फिर हमें ये शायद कोई ना कोई आईसी ही शॉर्ट हो गई होगी अंदर से, इसकी वजह से ये शॉर्टिंग क्रिएट हुआ है मदरबोर्ड के अंदर। तो एक बार क्या करते हैं, ये वाली साइड हम पतरे को काट के हम देखेंगे कि क्या कोई पार्ट्स हीट होता है कि नहीं, रोशन फ्लक्स लगा के, क्योंकि जब हमने डिस्प्ले सेक्शन को चेक किया था तो इसके बराबर नीचे वाली साइड पे थोड़ा थोड़ा मेरे को महसूस हो रहा था कि हीट हो रहा है, तो शायद ये सेक्शन में हो सकता है हमारा ये डीसी टू डीसी कन्वर्टर आईसी ही फॉल्टी हो सकता है या शॉर्ट हो सकता है। तो एक बार क्या करते हैं, ये देखो ग्राउंड में तो कोई साइड पे कॉइल जो है, वो कॉइल पे तो ग्राउंड नहीं दिखा रहा है, क्योंकि ये डीसी के बाद की लाइन होती है। जो डीसी टू डीसी कन्वर्टर की लाइन बनती है वही कॉइल है, तो वहाँ पे तो शॉर्टिंग नहीं दिखा रहा है। फिर भी हम क्या करेंगे, रोशन फ्लक्स लगा के हम डायरेक्ट एम्पियर देंगे, जो डीसी पावर सप्लाई से हम एम्पियर देंगे, क्योंकि शॉर्ट किलर तो ये एम्पियर नहीं लेगा, क्योंकि शॉर्टिंग ही नहीं दिखा रहा है कॉइल पे। तो हम थोड़ा वोल्टेज और एम्पियर को बढ़ा के देखेंगे कि क्या कोई आईसी या कोई कैपेसिटर शॉर्टिंग हमें मिलता है कि नहीं, वो हम चेक करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, रोशन फ्लक्स को अप्लाई कर देते हैं, और उसके बाद में हम वोल्ट एम्पियर देंगे। मैंने अभी डीसी पावर सप्लाई में 4.3 वोल्टेज सेट किया है और एम्पियर 3.7 एम्पियर सेट करके रखा है। अगर थोड़ा ज़्यादा वोल्टेज देंगे और एम्पियर देंगे तो ये पार्ट्स हीट हो जाएगा, जो भी नॉर्मल शॉर्टिंग होगा। तो अब हम वही अप्लाई करेंगे। तो चलिए हम अप्लाई कर देते हैं, हाई पावर का झटका देते हैं। ये मैंने एक प्रोब को ग्राउंड किया है, और अब ट्यूजर के माध्यम से हम इस साइड से तो कुछ हीटिंग हो नहीं रहा है, दूसरी साइड पे देखते हैं। ये देखो आईसी का पूरा रंग पिघल गया, आप देख सकते हो। ये आईसी का ही प्रॉब्लम है, ये फ़ोन के अंदर पूरा रोशन फ्लक्स पिघल गया है। इसका मतलब ये है कि ये फ़ोन के अंदर डीसी टू डीसी कन्वर्टर आईसी का ही प्रॉब्लम है। तो अभी हम क्या करेंगे, आईसी को निकाल के एक बार फिर से मैं आपको रोशन फ्लक्स अप्लाई करके दिखाता हूँ कि ये आईसी पिघल जाती है जब हम उसको हाई पावर का झटका देते हैं कॉइल पे, तो ये आईसी पिघल जाती है। तो ये हमने ये शॉर्टिंग फाइन तो कर लिया है, अभी हमें ये आईसी को रिप्लेस करना पड़ेगा। देखो मैं फिर से अप्लाई कर रहा हूँ वोल्टेज और एम्पियर को। ये आप देख सकते हो आईसी पिघलना शुरू हो गया है, पूरा आईसी पिघल गया रोशन फ्लक्स से। तो अभी हमने ये प्रॉब्लम तो फाइंड कर लिया है। अब हमें ये आईसी को रिप्लेस करना पड़ेगा, तभी ये फ़ोन ऑन होगा। तो चलिए आईसी को रिप्लेस कर लेते हैं। सबसे पहले मैं ये रोशन फ्लक्स मैंने जो अप्लाई किया था वो इसको मैं क्लीन कर लेता हूँ।
बहुत सारे फ़ोन ऐसे होते हैं कि अगर फ़ोन के अंदर शॉर्टिंग रहता है तो कई कई फ़ोन के अंदर ऐसा होता है कि जब आप डीसी टू डीसी कन्वर्टर की लाइन जो बनती है, जो वीडीडी लाइन होती है, वहाँ पे जितने भी सारे कैपेसिटर होते हैं वो शॉर्ट नहीं दिखाते हैं। अगर इस कंडीशन में फ़ोन आता है तो हमें ऐसे ही करके शॉर्टिंग को फाइंड करना होता है, क्योंकि थोड़ा एम्पियर और वोल्टेज बढ़ा के हमें चेक करना होता है कि कोई कोई पार्ट्स हीट होता है कि नहीं। अगर हीट होता है तो हमें ये पता चल जाता है कि ये कौन से सेक्शन के अंदर शॉर्टिंग है, तो वही सेक्शन में हमें फिर वो शॉर्टिंग मिलता है। तो आप इस तरीके से भी शॉर्टिंग को फाइंड कर सकते हैं। अभी ये हम आईसी को निकाल के नया आईसी रिप्लेस करेंगे। उसके बाद में देखेंगे कि क्या हमारा ये शॉर्टिंग का प्रॉब्लम था वो सॉल्व होता है कि नहीं। क्योंकि दोस्तों फ़ोन के अंदर, मदरबोर्ड के अंदर कोई भी फ़ोन हो, शॉर्टिंग निकालना बहुत ही आसान है। अगर फ़ोन के अंदर शॉर्टिंग हो, आपको तरीका मालूम होना चाहिए कि कैसे शॉर्टिंग को निकालना। एक बार आपको तरीका पता चल जाए तो आप जो 5 मिनट में काम होने वाला है वो आप 2 मिनट में काम कर सकते हो। क्योंकि शॉर्टिंग निकालना इतना अभी आसान हो गया है। सिर्फ आपको तरीका मालूम होना चाहिए कि ये कौन से एरिया में शॉर्टिंग हो सकता है। अभी हमने आईसी तो निकाल दिया, अभी नीचे का बोल को अच्छी तरह से क्लीन कर लेते हैं। ये हमारे पास अभी नया आईसी है, दूसरे मदरबोर्ड से निकाला हुआ है। वो आईसी को हम रिप्लेस कर देंगे। ये हमने आईसी को रिप्लेस कर दिया है। थोड़ा ठंडा हो जाने देते हैं मदरबोर्ड को। उसके बाद में अच्छी तरह से क्लीन करके फिर हम देखते हैं कि क्या हमारा शॉर्टिंग निकल गया है कि नहीं। क्योंकि ये आईसी के अंदर, चार्जिंग आईसी के अंदर ही शॉर्टिंग था, तो ज़्यादातर रहता है चार्जिंग आईसी के अंदर ही शॉर्टिंग। तो ये हमारा शॉर्ट आईसी ही अंदर से शॉर्ट हो गया होगा, इसकी वजह से ये फ़ोन के अंदर डायरेक्ट एम्पियर ले रहा था। अब हम क्या करते हैं, मदरबोर्ड के साथ कनेक्ट करके, मदरबोर्ड को उसके बॉडी के साथ कनेक्ट करके हम देख लेते हैं कि क्या अभी भी फ़ोन ऑन होता है कि नहीं, चार्जिंग को कनेक्ट करके। देखो मैंने चार्जर केबल लगा दिया। अभी ये देखो ये लोगो आ गया, आप देख सकते हो। अभी फ़ोन को थोड़ा चार्ज होने देते हैं और ऑन करने की कोशिश करते हैं। अभी 1% हो गया है। इसका ऑन ऑफ स्विच लगाना पड़ेगा ऑन करने के लिए। दोस्तों आपने देख लिया कि मैंने कैसे शॉर्टिंग को फाइंड किया, क्योंकि कोई भी कैपेसिटर शॉर्ट नहीं दिखा रहा था। फिर भी मैंने ऐसे उंगली से फील कर करके कि कौन सा पार्ट हीट होता है, इस तरीके का हमने
मैंने फील करके ये सेटिंग को फाइन किया है। ये फ़ोन अभी ये ऑन हो रहा है, बूटिंग प्रोसेस में है। ये फ़ोन अभी ऑन हो जाएगा। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा, तो मेरे को वीडियो बनाने में भी मज़ा आए। तो अगर आपको कौन से टॉपिक पे वीडियो बनाना है वो मेरे को कमेंट में भी बता सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं कोई नए सॉल्यूशन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।